हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सबका? ठीक ठाक है? और बताएं किस तबीयत है? आज अपना बाइक का ऑयल वगैरह चेंज करवाने के लिए आया हुआ था, लेकिन काफ़ी ज़्यादा पानी भरा हुआ था। आज 2 दिन हो गए हैं, डेली बारिश हो रही है, डेली बारिश हो रही है। पिछले हफ्ते बहुत ज़्यादा गर्मी थी, सुबह से लेकर शाम लेकर 5 बजे तक धूप ही धूप होती थी। दिमाग घूम जाता था, इतनी गर्मी में काम करता था। लेकिन शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, 2 दिन हुए बारिश की वजह से मौसम काफ़ी ज़्यादा ना ठंडा हो गया। जी, फिर काम स्टार्ट कर दिया मैंने, जाकर फिर कस्टमर के घर पार्सल लिया। पार्सल लेके साथ ही फिर मैंने देखा कि सामने एक साथ ना प्लाट बना हुआ है, वहाँ से मुझे ना मेंढक की आवाज़ें आ रही हैं। शायद आपको भी आ रही हो आवाज़ें, 2-3 मेंढक हैं इधर। ठीक है, फिर मैं वो देखता रहा, उतनी देर में कस्टमर भी आ गया था। फिर उससे पेमेंट ली, उसके बाद फिर मैंने काम ख़त्म करके ऑफिस से आया हूँ। ऑफिस में जाके अपनी क्लोजिंग करवा रहा हूँ। क्लोजिंग करने वाला लड़का भी देख रहा था, कह रहा हमें भी कैमरे के अंदर ले आओ। फिर मैंने इसकी तरफ कैमरा मारा, फिर इसके बाद क्लोजिंग करवा के फिर मैं निकला बाइक घर की तरफ। देखा फिर रास्ते में अभी तक पानी